दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा कि जिसके थ्रू दोस्तों आपके हर एक कॉल पे एक नई रिंगटोन बजेगी। दोस्तों क्या होता है, बहुत से लोग जो है एक ही रिंगटोन रखे रहते हैं और उनको चेंज करने का टाइम नहीं मिलता है या फिर चेंज जल्दी नहीं करते, तो बार बार उनको एक ही रिंगटोन सुनाई देता है और वो बोर भी हो जाते हैं। दोस्तों ऐसे में दोस्तों मैं एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में आपको बताऊंगा जिसमें आप एक बार सेटिंग कर दोगे तो दोस्तों आपके हर एक कॉल पे जब भी आपका फ़ोन आएगा हर एक बार आपको नई रिंगटोन सुनाई देगी। मेरा नाम अरविंद यादव है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं न्यू ज्ञान सम्राट। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको प्ले स्टोर पे जाना पड़ेगा, प्ले स्टोर पे अवेलेबल है एप्लीकेशन। तो चलिए हम प्ले स्टोर पे जाते हैं और प्ले स्टोर में दोस्तों हम सर्च करेंगे रिंगटोन। तो यहाँ पर आ गया तो हम इसको क्लिक कर लेते हैं। देखिए दोस्तों कुछ इस तरह से इसका आइकॉन है, ठीक है। इसका अच्छा रेटिंग भी दोस्तों 4.1 की रेटिंग है। और नीचे देख लेते हैं इसके रिव्यू कैसे, अच्छी है कि नहीं। ये देखिए दोस्तों यहाँ के रिव्यू वगैरह तो अच्छे ही हैं इसके। ग्रेट इफेक्ट वर्क, ग्रेट सपोर्ट, दिस गुड। तो दोस्तों इसकी जो रिव्यू है वो भी अच्छे हैं, रेट भी अच्छे हैं इसके रेटिंग के। तो चलिए यहाँ पर आपको यहाँ पे इंस्टॉल करना है। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुका है इसलिए मुझे यहाँ पर ओपन बता रहा है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अभी हम देखते हैं ये कैसे काम करेगा, ठीक है। तो चलिए हम बैक ले लेते हैं। बैक लेने के बाद दोस्तों इस एप्लीकेशन को ओके करते हैं, मतलब क्लिक करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस नज़र आएगा इसका। तो दोस्तों यहाँ पर कॉल्स भी आप चाहिए तो देखिए कॉल का है, एसएमएस का है और अलार्म का है। जिसको जिसको आपको चाहिए यहाँ से आपको ऑन करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन इससे पहले दोस्तों हमें क्या इसकी सेटिंग करनी है कि कौन कौन सी रिंगटोन हमें चाहिए रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर दिया हुआ है रिंगटोन का आइकॉन बना हुआ है यहाँ पर। तो म्यूज़िक का तो हम इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए प्लस का आइकॉन है, ठीक है। तो हम इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हमें एक प्लेलिस्ट बनानी है, ठीक है। तो हम प्लेलिस्ट का नाम कुछ भी रख सकते हैं। तो जैसे मैं अपने चैनल का ही नाम रख देता हूँ, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ से ओके कर देता हूँ। दोस्तों उसके बाद देखिए यहाँ पर प्लस का निशान बना हुआ है, इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों दिया हुआ है ऐड फोल्डर, ऐड सिंगल फाइल, ठीक है। क्लियर लिस्ट, आपको अगर हटाना है तो यहाँ पे लास्ट में क्लियर लिस्ट पे हटा सकते हैं, ठीक है। ऐड सिंगल अगर फाइल कोई करना है तो इस पर ऐड फोल्डर, दोस्तों ऐड फोल्डर पे आप क्लिक कीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं ऐड फोल्डर पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर दोस्तों मैंने ऑलरेडी एक फ़ोल्डर बना के रखा है जिसके अंदर मैंने म्यूज़िक अपनी रिंगटोन डाल दिए। 10 डालिए, 5 डालिए, जितना डालें, 2-3 डालिए, जितना आपको डालना उसमें रिंगटोन आप डाल दीजिए, ठीक है। फिर डायरेक्टली वो फ़ोल्डर सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा। तो मैंने एक फ़ोल्डर ऑलरेडी यहाँ पर सिलेक्ट किया हुआ हूँ। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है रिंगटोन 143। इसके अंदर मैंने 4 म्यूज़िक ऐड किया हूँ दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर देखिए 1 2 3 4 ये 4 मैंने म्यूज़िक पहले से सिलेक्ट करके उसके अंदर रखा था। तो हम इसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर सिलेक्ट होके आ चुकी है मेरी रिंगटोन, ठीक है। अब यहाँ से हम दोस्तों थोड़ा बैक जाते हैं और ये पहले निशान पे यहाँ पर तीर पे आइकॉन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है ये निशान, इसको हम ऑन करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए नो प्लेलिस्ट यहाँ पे बता रहा है। तो यहाँ पर हम क्लिक करके जो हमने प्लेलिस्ट अपना न्यू ज्ञान सम्राट बनाई थी वो हम यहाँ पर क्लिक कर लेंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे ये हो गया, ठीक है। अगर दोस्तों आपको एसएमएस वगैरह पे भी रखना है तो यहाँ से इसको भी ऑन कर सकते हैं। अलार्म पे आपको रखना है तो इसको भी ऑन कर सकते हैं, ठीक है। तो लेकिन दोस्तों मैं किसी पे नहीं ऑन करना चाहता, मैं सिर्फ अपने कॉल्स पे करना चाहता हूँ, इसलिए मैं इन दोनों को ऑफ़ कर दूँगा, सिर्फ कॉल के लिए रखूँगा मैं, ठीक है। तो दोस्तों अब जितनी भी कॉल मुझे आएंगी सब पे एक नया रिंगटोन बजेगा। पहले एक बजेगा, फिर दूसरी जब मुझे कॉल आएगी उस पर दूसरा बजेगा, फिर तीसरी कॉल आएगी उस पर तीसरा बजेगा। ऐसा दोस्तों बार बार चेंज होता रहेगा आपका कॉल पे रिंगटोन। इस तरह से दोस्तों बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है, बहुत ही यूज़फुल है दोस्तों, बहुत ही अच्छा तरीके से काम करता है दोस्तों। और दोस्तों अगर आप किसी के सामने हो, अपने फ्रेंड के किसी के भी सामने हो, तो दोस्तों उन लोग को भी ऐसा महसूस होगा अरे कैसे बार बार हर कॉल पे इनका अलग रिंगटोन आ रहा है। दोस्तों एक बहुत ही अच्छी ट्रिक समझी जाएगी ये दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी रहे दोस्तों तो एक लाइक का हक तो बनता है दोस्तों। और दोस्तों अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपके दिल में कोई है बात तो इसे कमेंट बॉक्स में लिखिए और मुझे भेजिए ताकि मैं भी समझूँ आप लोगों को कैसी लग रही है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया रहेगा तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।